हाय गाइस, मैं हूं हरकेश कुमार हैरी और आज मैं आपको एक आर.डी. बर्मन जी का बहुत फेमस सॉन्ग चुरा लिया है तुमने जो दिल को, उसके अंदर एक स्टार्टिंग में गाना स्टार्ट होने से पहले एक टोन बजी है। वो मैं आपको आज टोन बताऊंगा किस तरीके से बजी और किस चीज़ से बजी है। ये मेरे पास 2 ग्लासेस है। इन 2 ग्लासेस से चुरा लिया है तुमने जो दिल को आर.डी. बर्मन जी का सॉन्ग है। उसमें कैसे किस तरीके से टोन बजी है मैं आपको बजा के दिखा रहा हूँ। तो इस टाइप से ये टोन यूज हुई है उस गाने के अंदर, चुरा लिया है तुमने जो दिल को। आप प्लीज़ उस गाने को देखिएगा और देखने के बाद महसूस कीजिएगा कि ये टोन इसी तरीके से उसमें बजी है या नहीं बजी है। प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो।